हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। जिस वक्त आपके टमाटर के पौधे में फ्रूटिंग होने लगे उस वक्त इसकी कैल्शियम की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। कैल्शियम का सबसे अच्छा सोर्स है अंडे के छिलके। कड़क धूप में अंडे के छिलकों को आप सुखाकर ग्राइंड करके उसका पाउडर डालें। बहुत अच्छा सोर्स है कैल्शियम का। बड़ा पौधा है तो आप 2 चम्मच डालें, छोटा है तो आप 1 चम्मच भी डाल सकते हैं। फ्रूटिंग कितनी हो रही है वो भी डिपेंड करता है। आप अपने पौधे पे नीम ऑयल स्प्रे या फिर हल्दी का स्प्रे ज़रूर करें तो ये पेस्ट से बचा रहेगा। आपके पौधे में फ्रूटिंग भी अच्छी होगी अगर आपका पौधा हेल्दी रहेगा। इन कुछ बातों का ख्याल रखें, आप ऑर्गेनिक टमाटोज़ का मज़ा लें।